हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे जो हमारा एक सिस्टम होता है उसको कैसे रिपेयर किया जाता है। ये एक जो कस्टमर का सिस्टम हमारे पास आया है। कस्टमर ने बताया कि इसमें जैसे ही सीपीयू को ऑन करते हैं तो इसके फैन घूमते हैं। ठीक है, ये जो प्रोसेसर का फ़ैन होता है और जो एसएमपीएस का फ़ैन है ये काम करते हैं, लेकिन जो हमारी डिस्प्ले है उस पर नो सिग्नल लिखा जाता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम यही देखेंगे कि जो नो डिस्प्ले की प्रॉब्लम होती है, सिस्टम में नो डिस्प्ले की प्रॉब्लम है, ठीक है, उसमें कुछ भी खराब हो सकता है। आपके प्रोसेसर भी खराब हो सकता है, रैम भी, और या बोर्ड पे कोई फॉल्ट, या फिर एसएमपीएस में भी प्रॉब्लम हो सकती है। ठीक है, तो नो डिस्प्ले के फॉल्ट को हम अगर सिस्टम में आ जाता है तो उसको कैसे सोल्व करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हम जो ये सीपीयू है इसका साइड का ये कवर खोल लेते हैं। ठीक है, ठीक है, हमने ये सिस्टम खोल लिया है और हमने इसके जो सारे कनेक्शन हैं ये कर रखे हैं। ठीक है, पहले ही। और एक बार हम अब चेक करके देखते हैं कि जो कस्टमर ने हमें प्रॉब्लम बताई है वो है या और कोई प्रॉब्लम है। ठीक है, अब हम इसको स्टार्ट करते हैं। ये स्टार्ट कर दिया। ठीक है, सिस्टम बंद हुआ है, फिर स्टार्ट हुआ है, ये तो नॉर्मल है। देखिए आपकी जो डिस्प्ले पे नो सिग्नल लिखा हुआ था अभी, ठीक है, लेकिन सिस्टम काम कर रहा है, हार्ड डिस्क भी चल रही है, आपकी एसएमपीएस का जो पंखा वो भी चल रहा है, और जो प्रोसेसर का फ़ैन है वो भी चल रहा है। ठीक है, अब एक बार हम जो कीबोर्ड है उसकी जो डिस्प्ले लाइट है वो चेक कर लेते हैं। अगर आप नम लॉक को दबाते हैं और ये लाइट ऑन ऑफ हो रही है तो समझ लो आपकी जो वीजे केबल है इसमें प्रॉब्लम है। ठीक है, इसलिए सिग्नल आगे नहीं दे रही है। अगर यहाँ पे लाइट आ रही है तो यहाँ भी लाइट नहीं आ रही, और आपकी एलईडी में भी लाइट नहीं आ रही, मतलब सिग्नल नहीं आ रही। ठीक है, तो इसका मतलब फॉल्ट कहाँ है? आपके सीपीयू में ही है फॉल्ट। ना एलईडी ख़राब है आपका, ना कीबोर्ड, ना ये वीजे केबल ख़राब है। अगर यहाँ पे जो कीबोर्ड में लाइट है नहीं आ रही है तो ठीक है। तो अब हम सिस्टम में सबसे पहले क्या चेक करेंगे, सिस्टम को बंद कर लेते हैं एक बार।